Good evening, everyone. Welcome to the YouTube channel of Pratham Chess Prep. I'm Hema Chaudhary and I welcome you all to the current affairs series by our channel, Pratham Chess Prep. I hope you all are doing well. How are you all? A very good evening. I'm good, Bichu. Thank you for asking. So in today's session, we will be covering the current affairs of last 2 days, right? That is 28 and 29 July. So let me just share the screen. Right, just give me a minute. Okay, so kaise bache aap sab? And law students ke liye a great relief for today's exam, right? ILEC 2021. I hope aap log bache, aap logon ne jisne bhi exam diya hai, right? Aapne se I don't know kon yahan pe live hai hamare sath. बट अगर आप लोगों ने ये लाइव सेशन की सीरीज अटेंड की है, मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस वर कवर्ड इन दिस सीरीज ओनली, राइट? कुछ और करने की भी जरूरत नहीं थी, राइट? सो बच्चे आईलेट का पेपर काफी इजी था, स्पेशली फॉर दो स्टूडेंट्स हु आर रेगुलर विद दिस करंट अफेयर सीरीज. आउट ऑफ 35, अगर आप ये करंट अफेयर सीरीज सिर्फ देख रहे हैं पिछले 5-6 महीने की जो हमने बच्चे स्टार्ट किया है तब से, राइट, आप आउट ऑफ 35 आराम से 28 क्वेश्चंस easily कर सकते थे. बाकी जो questions हैं वो 2020 के questions हैं, but they were also very easy. वो भी हमारे प्रथम की classes में and बच्चे handout questionnaires में covered है. Yes, yes बच्चे CBSE result out and I'm sure आपने से maximum students के काफी अच्छा score होगा, right? So congratulations to everyone जिनका काफी अच्छा score है and जिनका नहीं भी है. Don't worry बच्चे, CBSE result पे ही life नहीं खत्म होती. There are a lot of options, right? चलिए, so बच्चे start करते हैं इसी के साथ अपनी आज का current affairs session, जिसमें हम cover करेंगे the important current affairs of last 2 days, that is 28 and 29 July, important news. And first, let me just share the quick information with you that if we talk about this current affairs series, we come live on these 3 days at 6 p.m. on and these 3 days we can say that ma'am Ailet GK is doable. Problem is that GK, yes Rov, no bache, if I talk about Ailet paper last year tak bache, agar aap dekho Ailet ka GK is still difficult and you know a little bit tricky, but is bar ka jo GK ka section aaya tha it was very easy, right? Abhi bache paper ka analysis session bhi hai at 7, right? So usme we'll discuss more, right? Sure, bache, Latika. Sure, bache. I'll send you the number. Sure, bache. DUJAT mein kya level hota hai, bache? Easy hota hai, easy to moderate. Not difficult, just easy to moderate. So, bache, Monday, Wednesday, Friday ki agar hum baat karein, is din aapka legal CA bhi hota hai at 12 p.m. Right? And ab jo aapke bache management wale exams and baaki jo exams ho aapke bache hain, uske liye BA sessions are very important. जो कि आपका थर्सडे एंड सैटरडे को होता है, राइट? थर्सडे एंड सैटरडे हैव दीस बीए सेशंस, राइट? चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चे. आईपी में स्टैटिक ज्यादा पूछा जाता है, बिजनेस अवेयरनेस ज्यादा पूछा जाता है. चलिए सो बच्चे, विल फोकस मोर ऑन द न्यूज राइट नाउ बिकॉज एट 7 वी हैव अनदर सेशन. आईलिट का जो पेपर था उसका बच्चे पेपर एनालिसिस है, राइट? सो बच्चे विल ट्राई टू एंड दिस सेशन क्विकली, बट हम कवर जरूर करेंगे इम्पोर्टेंट बच्चे आपके जो ये इम्पोर्टेंट न्यूज है उसको. एंड आई कैन अंडरस्टैंड काफी टाइम से आपका मेंटी क्विज नहीं आया, नहीं हुआ है. आई थिंक फ्रॉम लास्ट 3 to 4 सेशन मेंटी क्विज नहीं हुआ है, बट आई थिंक नो, लास्ट टू लास्ट सेशन में वी हैड मेंटी क्विज. लास्ट सेशन में नहीं हुआ होगा, सो डोंट वरी, नेक्स्ट सेशन जब भी होगा विल श्योरली डू द मेंटी क्विज. आज क्योंकि अनदर सेशन है ऑन द सेम प्लेटफॉर्म, तो बच्चे हम ज्यादा एक्सटेंड नहीं कर सकते. So World Hepatitis Day is on 28 July. जब भी important day की हम बात करते हैं, मैंने आपको बोला है that we need to focus on 3 main things: important day, then date and the theme. तो बच्चे इन तीनों की अगर हम बात करें, day क्या है? World Hepatitis Day कब observe किया जाता है? 28 July को every year, right? And इस बार की जो इसकी theme थी वो क्या थी? Hepatitis can't wait. So बच्चे इसको क्यों observe किया जाता है? Basically to raise the global awareness about the burden of this viral hepatitis, which is basically a disease of liver. Now इससे related आपका static question क्या बन सकता है? Hepatitis impacted which of the following human body organ? So आपको पता होना चाहिए that this
इश्यू इज रिलेटेड टू, और दिस डिजीज इज रिलेटेड टू लिवर, आपको ये भी पता होना चाहिए. तो ये एक इसका एडिशनल पॉइंट है जो कि आपको याद रखना है, जो कि करंट अफेयर्स से रिलेट करके आपका स्टैटिक जीके पूछा जा सकता है. राइट, सो बच्चे आगे बढ़े. विल देयर बी बीए क्लासेस फॉर आईपीओ लॉ एंट्रेंस? बच्चे बीए की क्लासेस हो तो गई आप लोगों की, गुरनास बीए 1, 2, 3, 4 वो आपकी हो चुकी हैं. देयर विल बी मैनेजमेंट एप्टीट्यूड क्लासेस एंड अदर्स, राइट. चलिए, जामिया में आता है बट बहुत कम, जामिया में आता है बट बहुत कम. यस बच्चे याचना करने होंगे. चलिए, सो वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे 28 जुलाई, हेपेटाइटिस कांट वेट एंड इट्स अ डिजीज ऑफ लिवर. नाउ नेक्स्ट देखते हैं. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज इज इंटरनेशनल टाइगर डे, अनदर इंपॉर्टेंट डे. कब ऑब्जर्व किया जाता है? 29 जुलाई को. इसकी जो थीम थी वो क्या थी? द थीम और द स्लोगन फॉर 2021 इंटरनेशनल टाइगर डे इज देयर सर्वाइवल इज इन आवर हैंड्स. है बच्चे आंसर? देयर सर्वाइवल इज इन आवर हैंड. सो बच्चे डे क्या है? इंटरनेशनल टाइगर डे. डेट क्या है? 29 जुलाई. एंड थीम क्या है? देयर सर्वाइवल इज इन आवर हैंड. अब बच्चे जो इससे रिलेटेड डेटा रिलीज होता रहेगा, राइट, वो आपके लिए इम्पोर्टेंट है. आपको बच्चे डेटा की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए अगर कोई रिसेंटली कोई डेटा आपका आया हो, राइट. तो अगर हम बात करते हैं इस इंटरनेशनल डे की, इंटरनेशनल टाइगर डे पे बच्चे हम ये कह सकते हैं देयर वाज अ समिट, राइट. अगर हम बात करें तो बच्चे 2010 में ये समिट जब हुआ था तब से लेके अभी तक एक जो बच्चे इनका मेन एम है दैट इज टू डबल द नंबर ऑफ वाइल्ड टाइगर्स बाय द ईयर 2022, राइट. तो ये याद रखेंगे मेनली. तो बच्चे थीम ये है बेटा, देयर सर्वाइवल इज इन आवर हैंड्स, राइट. ओके उद्धव, सो डे इंटरनेशनल टाइगर डे, डे 29 जुलाई एंड द थीम इज देयर सर्वाइवल इज इन आवर हैंड्स. दीज आर द इम्पोर्टेंट पॉइंट्स. चलिए बच्चे, अगर ये पॉइंट क्लियर है तो डू लेट मी नो सो दैट वी कैन मूव ऑन टू दी नेक्स्ट न्यूज. अगर ये क्लियर है तो बच्चे जल्दी से बताइए, वी कैन मूव ऑन सो दैट वी कैन मूव ऑन टू द नेक्स्ट न्यूज. चलिए अब देखते हैं अगली न्यूज. नाउ इम्पोर्टेंट न्यूज बच्चे, एक लौती इंडियन सिटी जिसको कि सेलेक्ट किया गया है फॉर इंटरनेशनल क्लीन एयर कैटलिस्ट प्रोग्राम. अब ये प्रोग्राम क्या है पहले तो ये समझो. दिस क्लीन एयर कैटलिस्ट प्रोग्राम इज बेसिकली एन इनिशिएटिव लॉन्च बाय यूसेट, राइट, जिसको का जिसका मेन एम है टू क्लैरिफाई दी और टू प्योरिफाई दी एयर ऑफ द सिटीज, राइट. स्टैटिक जीके आदिबा, राइट. सो इंदौर जो है बच्चे, इट हैज बीन सिलेक्टेड फॉर इंटरनेशनल क्लीन एयर कैटलिस्ट प्रोग्राम एंड इंदौर इज दी ओनली इंडियन सिटी टू बी इलेक्टेड इन दिस प्रोग्राम. दिस प्रोग्राम हैज बीन इनिशिएटेड बाय यूसेट. यूसेट की फुल फॉर्म क्या है? यूनाइटेड स्टेट्स एजेंसी फॉर इंटरनेशनल डेवलपमेंट, राइट. सो ये जरूर याद रखेंगे. एंड बच्चे ये क्यों इलेक्ट हुआ है? बिकॉज आई होप आप सबको पता होगा स्वच्छ भारत अभियान में पिछले 4 साल से इंदौर को ही डिक्लेयर किया जा रहा है एज दी cleanest city in India. I hope you all know this fact. According to the Swachh Bharat Index, Indore is the cleanest city in India, right? So, बच्चे इस project के लिए clean air catalyst program के लिए बच्चे इंदौर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने इसके साथ कॉपरेट किया है, मध्य प्रदेश पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के साथ, right? And it will be in operation for next 5 years. टू प्योरिफाई द एयर ऑफ द इंदौर सिटी. ये जरूर आपको याद रखना है, राइट. फिर से इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपके पीछे रिपीट करवा रही हूँ. विच इंडियन सिटी इज द ओनली इन इंडियन सिटी टू बी सिलेक्टेड फॉर क्लीन एयर कैटलिस्ट प्रोग्राम? आंसर इंदौर. विच इज द क्लीनेस्ट सिटी इन इंडिया? आंसर इंदौर. राइट, इंदौर हैज बीन सिलेक्टेड फॉर द इंटरनेशनल क्लीन एयर कैटलिस्ट प्रोग्राम. दिस प्रोग्राम हैज बीन इनिशिएटेड बाय It is initiated by USAID. USAID के full form, United States Agency for International Development. Right, fourth, for the International Clean Air Catalyst Program, Indore has cooperated with which state's Pollution Control Board? So answer will be Madhya Pradesh. So I hope सारे points clear हैं इसके. Indore selected for International Clean Air Catalyst Program by USAID, United States. Agency for International Development and Indore cooperated with Madhya Pradesh Pollution Control Board.
आई होप सारे पॉइंट क्लियर है एंड इंदौर इज दी क्लीनेस्ट सिटी इन इंडिया. डन. कैन वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट न्यूज. मैं बच्चे बार बार रिपीट कर रही हूँ सो दैट आपको याद करने में इजी रहे, राइट? चलिए, इफ यू थिंक दैट मैम इज हेल्पिंग यू इन यू नो रिमेम्बरिंग दीज इंफॉर्मेशन और रिमेम्बरिंग दीज करेंट अफेयर्स, राइट? सो बच्चे दैट टू इन अ इजी मैनर. सो डू शो योर लव एंड सपोर्ट बाय लाइकिंग द वीडियो, शेयरिंग द वीडियो विद योर फ्रेंड्स, subscribing the channel, and most important, don't forget to press the bell icon so that you can get the notification of all the upcoming videos. Your screen is not clear. So the bache, that's bache, then there is a problem for your side. Quality increase aapko karni padegi bache apni YouTube videos ki. Usko karne ke liye kya karna hai? Screen pe right hand side corner pe there are three dots. Uspe click karenge, right? So bache, aapka report option aega, fir aega quality. क्वालिटी पे क्लिक करके बच्चे उसका हायर पिक्चर क्वालिटी पे डाल दीजिए, आपकी बच्चे क्वालिटी इंक्रीज हो जाएगी वीडियो की, बिकॉज इट इज परफेक्टली फाइन फ्रॉम माय साइड, राइट उद्धव? चलिए नेक्स्ट देखते हैं. नाउ नेक्स्ट इम्पोर्टेंट न्यूज इज अबाउट चंद्रयान 3. तो बच्चे चंद्रयान 3 इज लाइकली टू बी लॉन्च ड्यूरिंग दी थर्ड क्वार्टर ऑफ 2022. तो बच्चे चंद्रयान मिशन जो है उसका तीसरा पार्ट होगा ये. फर्स्ट पार्ट मैम एमपी वाला कौन सा पॉइंट है बच्चे? ये वाला बेटा, दिस वन, विद कॉर्पोरेशन ऑफ इंदौर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन एंड मध्य प्रदेश पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, दिस प्रोजेक्ट विल बी इन ऑपरेशन फॉर 5 years. तो बच्चे इंदौर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने इस स्टेट के पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के साथ कॉपरेट किया है फॉर दिस प्रोजेक्ट ऑफ क्लीन एयर कैटलिस्ट प्रोग्राम. आंसर इज मध्य प्रदेश, राइट? चले कमिंग बैक टू द चंद्रयान वाली न्यूज. तो बच्चे अभी तक 2 बार चंद्रयान मिशन लॉन्च हो चुका है. कोई बताएगा बच्चे चंद्रयान 2 कब लॉन्च हुआ था? सामने लिखा हुआ है वैसे स्क्रीन पे, थोड़ा सा ध्यान देंगे तो समझ आ जाएगा, राइट? सो देखो जब हम बात करते हैं चंद्रयान 1 की, चंद्रयान 1 जो था ये लॉन्च हुआ था इन द ईयर 2008 एंड इसके 11 साल के बाद चंद्रयान 2 जो है वो लॉन्च हुआ था 2019 में. इफ यू रिमेम्बर चंद्रयान 2 में विक्रम लैंडर जो था बच्चे, जो कि चंद्रयान 2 का पार्ट था, इसकी क्रैश लैंडिंग की वजह से हम कह सकते हैं ये 100% सक्सेसफुल नहीं हो पाया था, जिसके बाद जो इसरो के चीफ है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन वो काफी इमोशनल हो गए थे के सिवान, राइट? ये ऐसी न्यूज थी बच्चे जो हर किसी को पता है. चंद्रयान 2 जो था बच्चे, जब वो सिर्फ 2.1 kilometers away थे from its destination, the south pole of moon, तब बच्चे उसकी क्रैश लैंडिंग होने की वजह से कनेक्शन टूट गया था विक्रम लैंडर से, right? And इसीलिए बच्चे ये completely successful नहीं हो पाया था. And now चंद्रयान 3 is to be planned for launching in the third quarter of 2022. क्या क्या याद रखना है? चंद्रयान 3 कब लॉन्च किया जाएगा? इन द थर्ड क्वार्टर ऑफ 2022. यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट इन द डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने ये बच्चे इंफॉर्मेशन बताई है, ये इंफॉर्मेशन दी थी. अब आगे अगर बढ़े, यस बेटा, यस. नाउ अगर आगे हम बढ़े, आपको और क्या क्या याद रखना है? दैट चंद्रयान 3 जो है बच्चे, इसका मेन एम क्या है? सो चंद्रयान 3 की अगर हम बात करें बच्चे, इसका मेन एम होगा टू डेमोन्स्ट्रेट द इंडिया कैपेबिलिटी ऑफ सॉफ्ट लैंडिंग ऑन द सेलेस्टियल बॉडी. क्योंकि चंद्रयान 2 में क्या हुआ था बच्चे, क्रैश लैंडिंग हुई थी, इसी चीज को प्रूव करना है दैट वी आर केपेबल ऑफ डूइंग द सॉफ्ट लैंडिंग ऑन द सेलेस्टियल बॉडी, राइट? एंड बच्चे अगर हम बात करें सेकंड पॉइंट, आपको ये याद रखना है बच्चे कि अगर हम बात करें थर्ड मिशन है ये आपका, राइट? इससे पहले जो मिशन था चंद्रयान 2 उसमें विक्रम लैंडर वॉज इम्पोर्टेंट, जिसकी क्रैश लैंडिंग हो गई थी जब वो 2.1 kilometers अवे था फ्रॉम द डेस्टिनेशन इन सेप्टेम्बर 2019. जुलाई में लॉन्च किया था, सेप्टेम्बर में उसकी क्रैश लैंडिंग हो गई थी. तो बच्चे आपका क्योंकि चंद्रयान 3 से रिलेटेड न्यूज है, आपको इन दोनों के बारे में थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए, क्लियर है? नाउ चंद्रयान 3 विल बी अ पार्ट ऑफ, राइट? चंद्रयान 3 विल बी अ पार्ट ऑफ, एंड बच्चे ये इसके आसपास होगा जब गगनयान मिशन आपका लॉन्च किया जाएगा. नाउ आई लास्ट क्वेश्चन रिलेटेड टू गगनयान मिशन, क्योंकि हम बहुत बार कवर कर चुके हैं गगनयान मिशन के लिए बच्चे, हमने किस कंट्री के साथ कॉपरेशन एग्रीमेंट साइन किया है बताइए? विद विच कंट्री वी साइन द कॉपरेशन एग्रीमेंट
गगनयान मिशन? फ्रांस. वेरी गुड वेरी गुड. क्या है आंसर? फ्रांस. क्लियर है बच्चे इसके सारे पॉइंट्स? नाउ कैन वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट न्यूज? अगर ये सारे पॉइंट्स क्लियर है तो चलिए. वेरी गुड. आई होप बच्चे इससे रिलेटेड सारे पॉइंट्स क्लियर होंगे. नाउ नेक्स्ट न्यूज. नाउ दिस इज रिलेटेड टू द अनाउंसमेंट ऑफ अ लो कॉस्ट एयरलाइन इन इंडिया. सो किसने अनाउंसमेंट किया? वेरी इंपॉर्टेंट फॉर दी बच्चे मैनेजमेंट स्टूडेंट्स एंड दी मास कॉम स्टूडेंट्स. राकेश झुनझुनवाला जो है, जो कि एक इंडियन, इंडिया की अगर हम बात करें मेन बच्चे से, अगर हम बात करते, देखो अगर आपको स्टॉक मार्केट की नॉलेज है, राइट, स्टॉक मार्केट की नॉलेज है, तो बच्चे इनका नाम जरूर सुना होगा. सो ही इज वन ऑफ दी फेमस इंडियन स्टॉक ट्रेडर, राइट. ही इज वन ऑफ दी फेमस इंडियन स्टॉक ट्रेडर, राइट. एंड बच्चे आप कह सकते हो इज वन ऑफ दी इंडियन बिजनेस मैग्नेट, राइट, एंड स्टॉक ट्रेडर. तो बच्चे इन्होंने अनाउंस किया है, राकेश झुनझुनवाला ने, यस बच्चे राकेश झुनझुनवाला ने, दैट बच्चे इन्होंने किया है दैट ही विल स्टार्ट दी अल्ट्रा लो कॉस्ट एयरलाइन इन इंडिया कॉल्ड अकासा एयरलाइन. तो बच्चे नाम याद रखना है अकासा एयर. फाउंडर कौन होंगे? राकेश झुनझुनवाला. तो बच्चे इंडियन बिलियनेयर्स इन्वेस्टर राकेश झुनझुनवाला हैज अनाउंस टू लॉन्च हिज ओन अल्ट्रा लो कॉस्ट एयरलाइन कॉल्ड अकासा एयर. राकेश झुनझुनवाला एयरलाइन कौन सी है? अकासा एयर. इसमें बच्चे 40% ओनरशिप होगी एंड बाकी इसका आप कह सकते हो इन्वेस्टमेंट होगा, राइट. एंड इसी के साथ झुनझुनवाला हैज इन्फॉर्म्ड दैट एयरलाइन इज एक्सपेक्टेड टू हैव अराउंड 70 एयरक्राफ्ट्स विद इन 4 इयर्स. अब इसमें बच्चे कुछ और पर्सनालिटीज हैं जिनका इंपॉर्टेंट रोल है, वो क्या है? आदित्य घोष. कौन है आदित्य घोष? इंडिगो जो एयरलाइन है उसके पहले प्रेसिडेंट रह चुके हैं, फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिगो. ही विल बी द को फाउंडर ऑफ अकासा एयर. बच्चे राकेश झुनझुनवाला के साथ मिलके आदित्य घोष इसका फाउंडेशन रखेंगे. एंड बच्चे ही इज होल्डिंग दी 10% स्टेक्स इन अकासा एयर, राइट. ही इज होल्डिंग दी 10% स्टेक्स इन अकासा एयर. नाउ तीसरा बच्चे जो जेट एयरवेज थी, राइट, उसके जो फॉर्मर सीईओ थे जेट एयरवेज के, जो सीईओ रह चुके हैं जिनका नाम है विनय दुबे. बच्चे ये अनाउंसमेंट ऑलरेडी हो गई है दैट विनय दुबे विल बी द सीईओ ऑफ अकासा एयर. एंड बच्चे विनय दुबे के पास भी कितने स्टेक्स हैं? 15% स्टेक्स. तो ये क्या होंगे बच्चे? को फाउंडर प्लस सीईओ, को फाउंडर प्लस सीईओ. क्लियर है बच्चे? इन तीनों का नाम आपको याद रखना है, ठीक है, इन तीनों का नाम आपको याद रखना है, राइट. सो बच्चे अगर हम बात करें तो बेसिकली झुनझुनवाला राइट नाउ इज यू नो ट्राइंग टू स्टार्ट अ कंपनी इन दैट इंडस्ट्री विच हैज सफर्ड अ ह्यूज लॉस ड्यू टू द ऑनगोइंग COVID-19 पैंडेमिक एंड इवन बिफोर द पैंडेमिक ऑल्सो. डोमेस्टिक एयरलाइंस लाइक किंगफिशर, उसके बाद बच्चे जेट एयरवेज, वो भी काफी स्ट्रगल कर चुके हैं. आपको पता है किंगफिशर भी बंद हो चुकी थी, जेट एयरवेज भी बंद हो चुकी है. सो बच्चे देखते हैं कि लो कॉस्ट एयरलाइन अकासा एयर जो है वो कैसा परफॉर्म करेगी. मेन पॉइंट्स क्या है? न्यू एयरलाइन, नाम क्या है? अकासा एयर. नाम क्या है? अकासा एयर. नेम ऑफ द फाउंडर, मेन फाउंडर कौन है? राकेश झुनझुनवाला. मेन फाउंडर कौन है? राकेश झुनझुनवाला. को फाउंडर कौन है? एक का नाम है आदित्य घोष, राइट, एक है आदित्य घोष. बच्चे मैं साथ साथ बोल रही हूँ, अगर मेरी पिक्चर के पीछे यहाँ हाइड भी हो रही है इन्फॉर्मेशन तो भी मैं साथ साथ बोल रही हूँ, राइट. आदित्य घोष जो कि 10% स्टेक्स जिनका, जिनके पास है, राइट. और कौन है? सीईओ प्लस सीईओ एंड को फाउंडर विनय दुबे. कौन है? विनय दुबे. बच्चे ऊपर लिखता है, मैं आपको सिर्फ नोट्स बता रही हूँ कितना इजीली आप लिख सकते हो, राइट. विनय विनय दुबे, इनके पास 15% स्टेक्स है, इनके पास 15% स्टेक्स है. क्लियर है बच्चे? तीनों पॉइंट याद रहेंगे. एयरलाइन का नाम अकासा एयर, मेन फाउंडर राकेश झुनझुनवाला, को फाउंडर आदित्य घोष जो कि फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिगो थे. ये भी याद रखना है आदित्य घोष पहले किस कंपनी से एसोसिएटेड थे, मेनली एयरलाइन से रिलेटेड थे. तो फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिगो 10% स्टेक्स एंड फॉर्मर जेट एयरवेज सीईओ विनय दुबे जो कि को फाउंडर भी एंड सीईओ भी होंगे अकासा एयर के,
उनके पास से 15% स्टेक्स। आई होप ये तीनों नाम, एयरलाइन का नाम, इनकी पुरानी पोस्ट एंड इनके स्टेक्स सब याद होंगे आप लोगों को। क्लियर है बच्चा? आने बच्चे आपको पता है कि रिजाइन कर दिया था अपनी पोस्ट से। तो बच्चे ये हिस्ट्री रही है कर्नाटका की, राइट, कि मैक्सिमम जो बच्चे चीफ मिनिस्टर्स होते हैं वो अपनी अपनी जो टर्म है 5 साल का टर्म कंप्लीट करने से पहले ही रिजाइन कर लेते हैं। अभी तक 22 चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं और उनमें से अभी तक सिर्फ 3 ऐसे चीफ मिनिस्टर्स थे जिन्होंने अपना 5 साल का टर्म कंप्लीट किया था। तो न्यू चीफ मिनिस्टर ऑफ कर्नाटका कौन है? बसवाराज सोमप्पा बोम्माई, राइट, बसवाराज सोमप्पा बोम्माई। बसवाराज सोमप्पा बोम्माई हैज बीन स्वॉन इन एज दी न्यू चीफ मिनिस्टर ऑफ कर्नाटका। तो बसवाराज एस बोम्माई जो है, राइट, अगर हम बात करें बच्चे, ये अगर हम बात करें बेसिकली आप कह सकते हो फॉर पर्सनल रीजंस एंड टेंशन इन द पार्टी, मेनली उसकी वजह से किया है। बसवाराज बच्चे सोमप्पा बोम्माई इज द 23rd चीफ मिनिस्टर ऑफ कर्नाटका, राइट। एंड अगर हम बसवाराज बोम्माई की बात करें, राइट, इनको सेलेक्ट किया गया आफ्टर द रेजिग्नेशन ऑफ बच्चे BS येदियुरप्पा। सो ये BS येदियुरप्पा के सक्सेसर हुए, राइट। एंड बच्चे अगर हम BS येदियुरप्पा की बात करें, उनकी जब गवर्नमेंट थी तो उनके होम मिनिस्टर थे बसवाराज एस बोम्माई, राइट। तो बच्चे BS येदियुरप्पा के होम मिनिस्टर थे BS बोम्माई, राइट। एंड बच्चे अभी तक जो पॉइंट मैं आपको बता रही थी दैट कर्नाटका हैड 22 चीफ मिनिस्टर सो फार, बट ओनली 3 ऑफ देम वर एबल टू कंप्लीट देयर फुल टर्म्स, राइट। एंड बच्चे वी ऑल नो कि चीफ मिनिस्टर बच्चे ओथ ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन कौन करवाता है? शपथ ग्रहण कौन करवाता है? गवर्नर ऑफ दी स्टेट, गवर्नर ऑफ कर्नाटका कौन है? थावर चंद गहलोत। बच्चे थावर चंद गहलोत को भी, ये भी न्यू अपॉइंटमेंट ही है, दिस इज ऑल्सो न्यू अपॉइंटमेंट। बच्चे ये बताओ गवर्नर्स ऑफ द स्टेट को कौन अपॉइंट करता है? हु अपॉइंट्स द गवर्नर्स ऑफ द स्टेट? यस बच्चे, सन ऑफ SR बोम्माई, यस ध्रुव। बच्चे गवर्नर्स ऑफ द स्टेट को कौन अपॉइंट करता है? टेल मी इन द चैट बॉक्स क्विकली। प्रेसिडेंट। तो बच्चे अभी जब प्राइम मिनिस्टर की बच्चे कैबिनेट रीशफलिंग हुई है, राइट, तो बच्चे ये अभी उसके आसपास की ये अपॉइंटमेंट भी हुई है। गवर्नर ऑफ कर्नाटका किसको बनाया गया है? थावर चंद गहलोत, राइट। तो आपको क्या क्या याद रखना है? न्यू चीफ मिनिस्टर ऑफ कर्नाटका बसवाराज सोमप्पा बोम्माई, राइट, ही इज दी 23rd चीफ मिनिस्टर ऑफ कर्नाटका। किसको सक्सीड किया है? BS येदियुरप्पा। एंड जब येदियुरप्पा ने रिजाइन किया तब इनको इलेक्ट किया गया, राइट। फोर्थ पॉइंट बच्चे, कर्नाटका में अभी तक 22 जो चीफ मिनिस्टर रहे हैं इनसे पहले, उसमें से कितने चीफ मिनिस्टर्स ने अपना टर्म कंप्लीट किया? ओनली 3। फोर्थ बच्चे, फिफ्थ पॉइंट, हु इज द गवर्नर ऑफ कर्नाटका हु टुक द ओथ ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ न्यू चीफ मिनिस्टर ऑफ कर्नाटका? थावर चंद गहलोत। थावर चंद गहलोत इज द न्यू गवर्नर ऑफ कर्नाटका। कौन अपॉइंट करता है गवर्नर को? प्रेसिडेंट। तो इस एक न्यूज में अराउंड 6 to 7 इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स हैं जिसपे से क्वेश्चंस आ सकते हैं। आई होप ऑल 6 to 7 पॉइंट्स आर ऑन योर टिप्स नाउ। ठीक है बेटा, क्लियर है बच्चे? चलिए आगे देखते हैं। अगर हम बात करें बच्चे, आप बोल रहे हो कि येदियुरप्पा ने रिजाइन क्यों किया? बच्चे देखो, अगर हम बात करें बेसिकली, आपको ये पता होना चाहिए दैट व्हेन वी टॉक अबाउट द रेजिग्नेशन, राइट, व्हेन वी टॉक अबाउट द रेजिग्नेशन ऑफ एनी यू नो चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट, ऐसा नहीं है कि बच्चे उसमें आपका मतलब कोई एक छोटा सा रीजन होगा। नो, बेसिकली जब हम बात करते हैं तो बच्चे उसमें से मेन रीजन था द ग्रोइंग डिसेंट विद इन द बीजेपी, द ग्रोइंग डिसेंट विद इन द बीजेपी पार्टी इन कर्नाटका, एंड बच्चे एलिगेशन ऑफ द करप्शन ऑन येदियुरप्पा, राइट, एंड ऑल्सो द बच्चे क्रिटिसिज्म ऑफ मिस हैंडलिंग ऑफ द COVID-19 क्राइसिस, राइट। इन सबको बच्चे देखते हुए काफी टेंशन के साथ इन्होंने बच्चे ये आप कह सकते हो, राइट, ये कर दिया, ठीक है बच्चे। व्हाई दिस ट्रेंड इज हैपनिंग? बिकॉज बच्चे वहां पे इतना ज्यादा प्रेशराइज एंड क्रिटिसाइज किया जाता है, राइट। एंड बच्चे वहां पे अगर हम बात करें, नॉर्मली पॉलिटिकल पार्टीज में ही आपस में ही यूनिटी नहीं है उस स्टेट में, दैट्स व्हाई दैट्स द मेन रीजन, राइट, बिकॉज एवरीवन वांट्स दैट यू नो पावर एंड अथॉरिटी वाली पोजीशंस फॉर देमसेल्फ। ठीक है बच्चे, आगे बढ़े।
चलिए, आई होप हमने जितनी भी अभी तक न्यूज की है सब क्लियर है सबको, ऑल द पॉइंट्स सब पॉइंट्स पे हैं। नाउ राकेश अस्थाना जो कि बच्चे बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल है, जिनका अभी रिटायरमेंट है कल, राइट, वो रिटायर होने वाले हैं इस पोस्ट से, इस पोस्ट से, बीएसएफ डायरेक्टर जनरल की पोस्ट से। राकेश अस्थाना को इनकी इस पोस्ट की रिटायरमेंट से पहले ही अपॉइंट कर दिया गया है एज दिल्ली पुलिस कमिश्नर। सो इज द न्यू दिल्ली पुलिस कमिश्नर राकेश अस्थाना, जो पहले किस पोस्ट पे थे, डायरेक्टर जनरल ऑफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। तो यहाँ पे लिखा हुआ भी है दैट हैज बीन अपॉइंटेड एज दिल्ली पुलिस कमिश्नर विद इमीडिएट इफेक्ट, हिज अपॉइंटमेंट कम्स बिफोर द सुपर एनुएशन ऑन July 31, 2021। सुपर एनुएशन का मतलब होता है कंप्लीशन ऑफ द टर्म। तो किसका कंप्लीशन हुआ, डायरेक्ट द टर्म ऑफ द डायरेक्टर जनरल ऑफ बीएसएफ, राइट। तो बच्चे किसने किया अपॉइंटमेंट, द अपॉइंटमेंट कमिटी ऑफ द कैबिनेट, इन्होंने बच्चे अस्थाना की जो सर्विस है उसको पहले बच्चे एक्सटेंड किया था, राइट, उसको पहले एक्सटेंड किया था, राइट। एंड बच्चे अगर हम बात करें बेसिकली, अभी देखते हैं बच्चे, वैसे तो इमीडिएट इफेक्ट में इन्होंने ये पोस्ट संभाली है दिल्ली पुलिस कमिश्नर की, राइट। तो इसके अलावा बच्चे इनका मेन रोल आपको देखने को मिल सकता है बच्चे नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो चीफ के रूप में। ये बच्चे उस टाइम पे एनसीबी के चीफ थे जब रिया चक्रवर्ती को अरेस्ट किया गया था इनकी ड्रग्स केस इन मुंबई, राइट। सो बच्चे इनका रोल अगर हम देखें, इनका हर साल न्यूज में नाम रहता है बिकॉज ऑफ हिज पावरफुल इम्पैक्ट, बिकॉज ऑफ हिज वर्किंग, राइट। सो न्यू दिल्ली पुलिस कमिश्नर कौन है, राकेश अस्थाना। पहले किस पोस्ट पे थे, डायरेक्टर जनरल ऑफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, बस इतना याद रखना है, क्लियर है बच्चे यहाँ तक, सिर्फ ये याद रखना है, न्यू दिल्ली पुलिस कमिश्नर राकेश अस्थाना, पहले बीएसएफ के डीजी थे, दैट्स इट, और कुछ याद नहीं रखना है इस न्यूज में। यहां तक डन है, क्लियर है उत्तर, हां जी बिट्टो जी डन है, आगे बढ़े, क्लियर, ओके। चलिए नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट न्यूज, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट न्यूज नाउ जी। नेक्स्ट न्यूज हमारी है हबल टेलीस्कोप की, राइट। सो बच्चे हबल स्पेस, हबल क्या है, हबल नासा का बच्चे एक टेलीस्कोप है, हबल स्पेस टेलीस्कोप है ये बेसिकली, राइट, जिसने बहुत सारी डिस्कवरीज की हैं। तो बच्चे नासा का हबल स्पेस टेलीस्कोप हैज फाउंडेड वेरी इंपॉर्टेंट डिस्कवरी, राइट, फर्स्ट एविडेंस ऑफ वाटर वेपर। बच्चे जुपिटर का जो मून है, जुपिटर्स मून, मून का मतलब बच्चे हम यहाँ बात कर रहे हैं जुपिटर की सैटेलाइट, जुपिटर्स मून या जुपिटर्स सैटेलाइट गैनिमेड, जो कि बच्चे इसकी लार्जेस्ट सैटेलाइट है। सो अगर हम हबल स्पेस टेलीस्कोप की बात करें, हबल स्पेस टेलीस्कोप founded the first evidence of water vapor at Jupiter's moons or satellite Ganymede. So, बच्चे ऐसा पहली बार हुआ है कि जो Jupiter का satellite है या moon है Ganymede, उस पे evidence मिले हैं water vapor के उसके atmosphere में, right? And ये water vapor ये माना जा रहा है ये तब बना है जब ice जो कि इसकी surface पे है, it sublimates, right? That turns it from the solid to gas, right? Ice से convert होके water vapor बना है। सो बच्चे इट हैज बीन डिस्कवर्ड बाय नासाज हबल स्पेस टेलीस्कोप, नासाज हबल स्पेस टेलीस्कोप, ये जरूर याद रखोगे बच्चे आप। इससे पहले हबल स्पेस टेलीस्कोप ने गैनिमेड से रिलेटेड क्या डिस्कवरी की थी, इन 1998 हबल स्पेस टेलीस्कोप इमेजिन स्पेक्ट्रोग्राफ, इट टुक द फर्स्ट अल्ट्रा वायलेट इमेजेस ऑफ गैनिमेड, ये जरूर आप याद रखेंगे, ठीक है बच्चे। So, आपका मेन पॉइंट्स क्या है मैं फिर से बताती हूँ, ठीक है बच्चे, बस ये लास्ट है, आई थिंक दिस इज द लास्ट न्यूज, लेट मी चेक, यस दिस इज द लास्ट न्यूज, राइट। सो हबल स्पेस टेलीस्कोप ने किस पहले बच्चे हम बात करते हैं किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। पहला क्वेश्चन, विच टेलीस्कोप फाउंडेड द फर्स्ट एविडेंस ऑफ वाटर वेपर ऑन जुपिटर्स मून गैनिमेड, आंसर हबल स्पेस टेलीस्कोप। सेकेंड, हबल स्पेस टेलीस्कोप फाउंडेड द फर्स्ट एविडेंस ऑफ water vapor at Jupiter's moons Ganymede, Hubble Space Telescope is owned by NASA, kiska hai ye, NASA ka. Third, Hubble Space Telescope founded the first evidence of water vapor at which planet satellite, answer is Jupiter. Fourth, Hubble Space Telescope founded the first evidence of water vapors at Jupiter's which moon or satellite, answer is Ganymede. Fifth point,
In 1990 or in which year Hubble Space Telescope imaging spectrograph took the first UV images of Ganymede? Answer is 1998. I hope सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए इसके. हबल स्पेस टेलीस्कोप क्या मिला? फर्स्ट एविडेंस ऑफ वाटर वेपर कहाँ पे? जुपिटर के मून पे, जिसका नाम है गैनिमेड. किस प्लैनेट का मून है वो याद रखना है. जुपिटर का कौन सा मून या सैटेलाइट है? गैनिमेड, विच इज दी लार्जेस्ट सैटेलाइट, राइट. एंड हबल स्पेस टेलीस्कोप को कौन ओन करता है? नासा. एंड बच्चे किस ईयर में इसकी यूवी इमेजेस जो है वो हबल स्पेस टेलीस्कोप ने ली थी? 1998. नाउ फ्यू स्टैटिक क्वेश्चंस. मुझे ये बताओ, टेल मी द नेम ऑफ द प्लैनेट विद द मैक्सिमम नंबर ऑफ सैटेलाइट. प्लैनेट विद द मैक्सिमम नंबर ऑफ सैटेलाइट, सबसे ज्यादा किसकी सैटेलाइट है? सैटेलाइट, और यू कैन से मून. यस, क्या है आंसर? सैटर्न. पहले जुपिटर की हुआ करती थी, बट 2019 में 20 न्यू सैटेलाइट्स वर डिस्कवर्ड. किसकी? सैटर्न की. तब से 2019 से सैटर्न इज द प्लैनेट विद द मैक्सिमम नंबर ऑफ सैटेलाइट्स और मून. अब मुझे ये बताओ, टेल मी द नेम ऑफ द टू प्लैनेट्स व्हिच हैव नो सैटेलाइट्स. दो ऐसे प्लैनेट्स जिनकी कोई सैटेलाइट नहीं है. मर्क्यूरी एंड वीनस. वेरी गुड, करेक्ट आंसर, मर्क्यूरी एंड वीनस. आई होप बच्चे आज की न्यूज जो थी, अकॉर्डिंग टू मी, काफी इंटरेस्टिंग न्यूज थी आज की, राइट. तो बच्चे आपने अगर ये सारी न्यूज पढ़ी है तो बच्चे दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम दी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू. इनके पॉइंटर जो हमने स्पेसिफिकली बच्चे फोकस किए हैं क्लास में, अभी सेशन में, उस पर जरूर फोकस करना. एंड आई होप इसी के साथ यू ऑल आर एबल टू मेक वेरी गुड नोट, राइट. सो इफ यू थिंक दैट मैम इज हेल्पिंग यू, राइट, विद दिस करंट अफेयर सीरीज एंड यू नो डूइंग द करंट अफेयर्स इन एन इंटरेस्टिंग मैनर, मेकिंग योर नोट्स एंड रिटेनिंग द इंफॉर्मेशन फॉर लॉन्गर टाइम विद द हेल्प ऑफ मेंटी क्विज, प्लीज लाइक द वीडियो, राइट. प्लीज लाइक द वीडियो, सब्सक्राइब द वीडियो, राइट, एंड शेयर द, बच्चे अगर हम बात करें, सब्सक्राइब द चैनल, share the video with your friends, and most important, aap logo ke liye, don't forget to press the bell icon so that you can get notification of all the other types of videos also or the sessions also jo ki Pratham apni taraf se karwata hai, right. For example, abhi at 7 we have this ILET 2021 exam analysis, right. So jisne bhi bache अभी पेपर दिया है वो देख सकते हैं. स्पेशली दो स्टूडेंट्स हु आर प्रिपेयरिंग फॉर नेक्स्ट ईयर 2022 एंड 2023 आईलेट पेपर, बच्चे आई सजेस्ट दैट व्हाट यू नीड टू डू इज, आपको बच्चे अपनी तरफ से वो एनालिसिस सेशन देख के जरूर अपने पॉइंट्स लिख के रखने हैं कि किस तरह की चीजें हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, एंड उसी के अकॉर्डिंग बच्चे अपनी प्रिपरेशन ऑफ द ईयर आप फोकस कर सकते हैं. इफ यू गाइज आर प्रिपेयरिंग फॉर 2021 and 2022 exam for ILET, please watch, do watch ILET 2021 exam analysis by Pratham Test Prep at 7 today live, right. Chaliye, bye everyone, bye bye, take care, stay safe, stay healthy, and I hope you enjoyed the session. So jaldi se mujhe ek baar bache chat box mein bataiye, you enjoyed the session bache. Every day jab bhi hamara hota hai, not every day, every Monday, Wednesday, Friday, and do you think that these sessions are helpful for you? Right? Chaliye, okay. Yes, okay. Thank you so much, bete. Right, chaliye. Bye, everyone. Bye-bye. Take care. Stay safe, stay healthy, and most important, keep revising.